નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વાધ્યન પોથીનો ભાગ નંબર ચારનો પાઠ બીજો છે હંભી બને મહાનની વાત કરવાના છીએ અહીંયા મિત્રો આ રીતનું સ્વાધ્યન પોથી ભાગ ચારના પાઠ બેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો બીજું કે મિત્રો આપણી યુટ્યુબ ચેનલ પર ધોરણ સાત ના સ્વાધિયન તમામ પ્રકરણના સોલ્યુશન મૂકેલા છે જે યુટ્યુબ ચેનલના પ્લેલિસ્ટમાંથી મળી જશે તો મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ સાત વિશે હિન્દી ની સ્વાધ્ય ભાગ નંબર ચાર પાઠ બે અંભી બને મહાન પ્રશ્ન એક સહી વિકલ્પ ચુનકર કર બોક્સ નિશાન કીજીએ एमा ने लड़के को चवनि दी क्योंकि खो गई थी। तो उसे। अगर आपके कहीं खो जाते तो आप, उसे की करेंगे। त्यार आप, आप नियम का पालन कैसे करेंगे स्वयं अनुशासित होकर त्यारोथ कप्तान को पूरी टीम खोज रही थी क्योंकि અલ્પહાર કે લીએ જાના પાંચમુ કિસી બી ક્ષેત્ર મેં સફળતા પ્રાપ્ત કરને કે લીધે લગાતાર અભ્યાસ કરતા રહેના ચાઇએ મિત્રો આપણી યુટ્યુબ ચેનલ ઉપર સ્વધ્ય પોથી ભાગ ચારના તમામ પ્રકરણના સોલ્યુશન મૂકેલા છે અને આ સોલ્યુશનની તમારે પીડીએફ જોઈતી હોય તો આપણે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી શાળા શિક્ષક નામની એપ્લિકેશન આપી છે તેથી તમે શાળા શિક્ષક એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી અને પીડીએફ જોઈ શકો છો અને ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ ન કરી તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરજો જેથી આ પ્રકારના સોલ્યુશન મૂકો તમને તરત જ ખ્યાલ આવે તો છઠ્ઠા પ્રશ્નનો જવાબ આવશે બીજું સાતમાનું પ્રમાણિકતા લક્ષણ પ્રમાણિકતા કા લક્ષણ નહી હે એમાં બીજું અપને કામ કે લિયે દુસરો કી ચીજો કા ઇસ્તેમાલ નહી કરના આઠમો હઝરત અલી કયો કહેના કહેલાના પસંદ ન થા હરામખોર नवमो जिसके आने की कोई निश्चित तिथि नहीं होती उसे अतिथि त्यार पी बीजू छे वाक्य में कौन किसे कहता है लिखिए पहलू मेरे पास एक चवनी थी कहीं गिर हुई एक लड़का नरेंद्र से बीजू मैं हर मैच तीन बार खेलता हूँ सचिन ने किसी से त्रिजु भाई अब तक मैं राजकाज का काम करता था हजरत अली का एक सरदार से चौथो इस बाइक की जान बचाना मेरा पहला कर्तव्य है नरेंद्र ने भीड़ के लोगों में से किसी को त्यार पांच मेरे बेटा मेरे पास तो निमंत्रण पत्र नहीं है महादेव रामे ने स्वयं सेवक से छठू से। हर एक आदमी को चोरी और हरामखोरी से बचकर चलना चाहिए हजरत अली एक सरदार से प्रश्न त्रो प्रश्नों के उत्तर लिखिए बच्चा क्यों रो रहा था क्योंकि मेले में बच्चे की चवन्नी खो गई थी और उसे डर था कि उसकी माँ उसे पीटेंगी बीजू स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम क्या था स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम नरेंद्र था त्रीजू स्वयं सेवक ने रनडे जी को द्वार पर ही क्यों रोक दिया क्योंकि राणे जी के पास निमंत्रण का पत्र नहीं था और उसे कर्तव्य भार दिया गया था जिसके पास निमंत्रण पत्र हो उसे ही अंदर आने दिया जाए चौथों अल्पाहर के समय कौन दिखाई नहीं दे रहा था अल्पाहार के समय कप्तान दिखाई नहीं दे रहा था पांचव हजरत अली कैसे इंसान थे हजरत अली बड़े ही प्रमाणिक इंसान थे प्रश्न तरण बह प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलू लोगों की बात सुनकर नरेंद्र ने क्या कहा लोगों की बात सुनकर नरेंद्र ने कहा कि मेरा शिवलिंग टूट गया है इसे क्या इस बालक की जान बचाना मेरा पहला कर्तव्य है बीजू स्वयं सेवक ने अपने कर्तव्य के बारे में क्या कहा स्वयं सेवक ने कहा कि मेरे कार्य में यदि स्वागत समिति के सदस्य ही ही रोडा अटकाओगे मैं अपना कर्तव्य कैसे निभा सकूंगा કોઈ બી અતિથિ હોસ કે પાસ નિમંત્રણ પત્ર હોના ચાહીએ ભેદભાવ કી નીતિ મુદ્દે નહીં બરતી જાય ત્યાર પછી ત્રીજું છે હઝરત અલીને સરદાર મોમબત્તીઓ કે બારે મેં ક્યાં બતાવીએ મિત્રો ચેનલ ઉપર નવા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરો ખાસ જેથી આપણે આ પ્રકારના સોલ્યુશન મૂકીએ તમને તરત જ સોલ્યુશન મળી જાય અને પીડીએફ જોડા મેળવવા માટે આપણે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી શાળા શિક્ષક એપ્લિકેશનની લિંક આપી છે यदि यह एप्लीकेशन डाउनलोड कर पीडीएफ में ढी सको छो तो आ रीत न आपड़ा 3 नंबर और 4 नंबर प्रश्न जोवता कोच मैनेजर और साथी खिलाड़ी को क्यों दंग रह गए ત્યાર પછી पांचमु राज काज का काम किस प्रकार अच्छी तरह से चल रहा है राज जब राज में काम करने वाला हर एक व्यक्ति प्रमाणिक हो तभी तो राज काज का काम अच्छी तरह चल रहा चल सकता है प्रश्न प्रश्नों के उत्तर लिखिए मुख्य अतिथि को द्वार पर ही रोक देना सही था क्यों मुख्य अतिथि को द्वार पर ही रोक देना सही था क्योंकि स्वयं सेवक को कर्तव्य भार दिया गया था कि आने वाले अतिथियों के निमंत्रण पर देखकर उसे सभा स्थल पर बिठाइए इस तरह से उसने अपना कर्तव्य निभाया बीजू आपको कहाँ कहाँ पर भेदभाव की नीतियाँ दिखाई देती है कई परिवार में लड़का लड़कियों में भेद कई जगह अमीर और गरीब का भेद जाति और धर्मों के आधार पर भेद स्कूल में कुछ बच्चों को ज्यादा ध्यान मिलता है और कुछ बच्चों को कम रोजगार में भी भेदभाव की नीतियाँ दिखाई देती है त्रिजु कर्तव्य प्रसंग में नरेंद्र कौन कौन से गुण नजर आते थे कर्तव्य प्रसंग में नरेंद्र के में भक्तिभाव दया भाव कर्तव्य पालन आदि जैसे गुण दिखाई देते हैं चौथो आप प्रमाणिक इंसान किसे कहते हैं जो इंसान हमेशा सच बोले सभी कार्य में ईमानदारी रखे छल कपट न कर सके और हमेशा अपने बचपन पर टिके रहते व्यक्ति को प्रमाणिक इंसान कहते हैं पांचवा आदमी कैसे महान बन सकता है आदमी सत्य और प्रमाणिकता मेहनत सदविचारधारा सेवा भाव सीखने की इच्छा और धीरज और शांति से महान बन सकता है छठो दूसरों की जान बचाना हमारा कर्तव्य है आप और किन बातों का अपना कर्तव्य समझते हैं मुश्किल में पड़ने वाले लोगों की मदद करना बड़े और बदला बुजुर्ग का, का सम्मान करना सत्य बोलना ईमानदार रहना पर्यावरण का रक्षण करना समय सर अभ्यास करना और नियमों करना। कर का पालन करना प्रश्न चार उदाहरण के अनुसार शब्द देकर मूल शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए तो प्रसिद्धि एट विख्याति जांच परीक्षण पुलिस ने सभी की जांच की नुकसान हानि खोट बारिश के कारण खेत में नुकसान हुआ अमीर धनवान अंबानी देश के अमीर व्यक्ति है खजाना धन भंडार खजाने की कमी नहीं थी प्रयास प्रयत्न उसने बाहर निकलने का प्रयास किया प्रश्न पाठ निम्नलिखित मोहरों के अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए रोड रोडा अटकाना किसी काम में जानबूझकर बाधा डालना जब हम कोई अच्छा काम करते करने जाते हैं तो कुछ लोग बीच में रोड अटका देते हैं दंग रह जाना बहुत ज्यादा आश्चर्यचकित होना उसकी मेहनत देखकर मैं दंग रह गया कदम चुमना, बहुत सम्मान करना गुरुज की शिक्षा देखकर विद्यार्थी उसने उस, उस विद्यार्थी उनके कदम चुमने लगे પ્રશ્ન છ પરિછેદ કો પડકાર દે ગયે પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખીએ તો પ્રશ્નના જવાબ લખવાના છે તો પરિચ્છેદ કોઈ ગયા વિકલ્પ લીખીએ દાયિત્વ શબ્દ કા શબ્દ ફર્જ ઉન્નતિ શબ્દ કા વિલંબ શબ્દ અવન અવનતિ ત્રીજો આપણે રાષ્ટ્ર સમાજ ધર્મ સંસ્કૃતિ આપની આંખો કે સામને રખના में तो ध्यान में रखना चौथो राष्ट्र के प्रति भक्ति रखने वाले व्यक्ति को राष्ट्रभक्त प्रश्न के उत्तर लिखिए देश की उन्नति और उत्थान किन पर निर्भर करता है क्यों देश की उन्नति और उत्थान उत्थान विद्यार्थियों पर निर्भर करता है क्योंकि वही कल के भारत के नागरिक है बीजू राष्ट्र को शक्तिशाली बनाने हेतु तो विद्यार्थी का क्या कर्तव्य है विद्यार्थी को प्रत्येक क्षण अपने राष्ट्र में अपने समाज धर्म और संस्कृति को आंखों के सामने रखना चाहिए तभी राष्ट्र शक्तिशाली बनेगा त्रीज किस प्रकार के विद्यार्थी राष्ट्र और समाज के लिए बोझ बन जाते हैं जो विद्यार्थी राष्ट्रीय दृष्टिकोण से अपने जीवन का निर्माण नहीं करते है? वे राष्ट्र और समाज के लिए बोझ बन जाते हैं चौथों विद्यार्थी को अपने भावी जीवन का निर्माण कैसे करना चाहिए विद्यार्थी को अपने भावी जीवन का निर्माण बड़ी सतर्कता और सावधानी से करना चाहिए पांचवों परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए देश के भावी नागरिक प्रश्न सात सोचकर उत्तर लिखिए आपके जीवन की एक ऐसी घटना लिखिए जब आप बहुत खुश हुए हो तो तुम्हारा जीवन ने भी घटना लिखनी चाहिए मेरे जीवन की कई खुशियाँ लेकिन एक घटना मुझे आज भी सबसे ज़्यादा याद है यह या तब की बात है जब मैं कक्षा सिक्स में था छठवीं कक्षा में हमारी कक्षा में वार्षिक प्रतियोगिता चल रही थी मैं पहली बार भाषण प्रतियोगिता में भाग लिया शुरुआत में मैं थोड़ा घबराया हुआ था लेकिन मैं रोज अभ्यास किया प्रतियोगी के दिन जब मेरा नाम पुरस्कार आ गया तो मैं मंच पर गया और आत्मविश्वास के साथ भाषण दिया सभी शिक्षक और बच्चों ने ध्यान से सुन रहे थे भाषण के बाद जोरदार तालियां बजी परिणाम आने पर मेरा नाम पहले स्थान पर आया मुझे मेडल और प्रमाण पत्र मिला उस पल मुझे बहुत खुशी हुई थी क्योंकि मेरी मेहनत और हिम्मत की जीत थी मेरे माता पिता और शिक्षकों ने भी मुझे सराहा यह घटना हमेशा मुझे याद दिलाती है कि मेहनत करने से सफलता जरूर मिलती है त्यार पछी आपके स्रोत किसी एक महान पुरुष का जीवन प्रसंग लिखिए। मेरे प्रेरणा स्रोत महात्मा गांधी है उसका जीवन सरल सत्य और अहिंसा का अनोखा उदाहरण है गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था लोग उन्हें प्यार से बापू कहते हैं उन्होंने अपने जीवन में कभी भी हिंसा का सहारा नहीं लिया और हमेशा सच बोलने की सीख दी एक प्रसंग मुझे सबसे अधिक प्रेरित करता है यह तब की बात है जब गांधी जी स्कूल में पढ़ते थे एक बार परीक्षा के दौरान उनके शिक्षक ने उन्हें नकल करने के लिए कहा लेकिन गांधी जी ने साफ साफ मना कर दिया उन्होंने कहा कि गलत काम करके अच्छे अंक लाने का कोई मतलब नहीं सच वही जो दिल को सही लगे इस घटना से पता चलता है कि वो बचपन से ईमानदार और सिद्धांत पर चलने वाले थे उनकी यही सत्यनिष्ठा, और देश के प्रति समर्पण मुझे बहुत प्रेरित करता गांधी जी का जीवन सिखाता के कठिन समय में भी सच और अच्छाई का रास्ता नहीं छोड़ना चाहिए अगर आप महादेव गोविंद राण्डे की जगह होते तो क्या करते यदि मैं उनकी जगह होता तो सबसे सबके लिए शिक्षा फैलाने का काम करता ताकि कोई आदमी औरत अज्ञान के कारण पीछे न रह जाए स्त्रियों को बराबर अधिक दिलाने दिलाने का बराबर अधिकार दिलाने की कोशिश करता और उन्हें पढ़ने लिखने में आगे और बढ़ने में अवसर देता समाज में फैली बाल विवाह और बाल विवाह और अशिक्षा जैसी बुराइयों को रोकने के लिए लोगों में समझाता और जागरूकता फैलाता गरीब और जरूरतमंद लोगों की आर्थिक मदद करके उसे स्वावलंबी बनने के लिए प्रेरित करता हर व्यक्ति को सही रास्ता चुनने और अच्छे कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करना महादेव गोविंद नाथ जैसे महापुरुष ने समाज को आगे बढ़ाने का काम किया उनकी जगह में भी समाज को बेहतर शिक्षित और समानता वाला बनाने की पूरी कोशिश करता પ્રશ્નાર્થ પરિચ્છેદ કો પડકર અનુલેખન કહે તો મિત્રો અહીંયા જે ફકરો છે જોઈ જોઈને તમારે લખવાનો છે જેને આપણે અનુલેખન કહેવાય છે જે ફકરો આપ્યો છે એ જ મુજબ નીચે તમારે લખવાનો છે ત્યાર પછી પ્રશ્નનો ઉચિત વિરામ ચિહ્ન સક્કર પરિચ્છેદ ફિરસે લખીએ તો અહીંયા ફકરો છે આ જે વિરામ આપ્યો છે એ રાખીને લખવાના છે આ રીતનો ફકરો થશે જો અહીંયા વિરામ ચિહ્ન સાદી સ્થિતિ સ્પષ્ટ થઈ પછી વિરામ પછી દેવતામાં અવતરણ ચિહ્ન પછી ચિહ્ન બરાબર આ રીતનું તમારે વિરામ ચિહ્ન મૂકીને ફકરો ફરીથી લખવાનો છે છે જે મેં મુજબ મુજબ ત્યાર પછી આ ફકરો પણ એ જ રીતનો ચીસ દેશ કા અન્ન જળ ગ્રહણ કરતે હે બરાબર એમાં જય વિરામ ચિહ્ન છે બધી જગ્યાએ આ રીતનું વિરામ ચિહ્ન મૂકીને ફકરો ફરીથી લખવાનો છે त्यार पछी प्रश्न दस अ विशेषण को कोष्टक वर्गी में वर्गीकृत करते वाक्य में प्रयोग कीजिए तो ढाई किलो थोड़ा दो लीटर दस मिली सौ ग्राम परिमाणवाचक शब्द है सर्वनाम कोई पे यो कौन व वाक्य मैंने ढाई किलो आलू ली मुझे थोड़ी चीनी चाहिए मैंने दो लीटर दूध लिया दस मिली दवाई चीन दवाई पीने के लिए कहां मैंने 100 ग्राम अदरक लिया कोई मुझे दवाइयां ला दो वे मेरे पिताजी हैं यह कौन सा शहर है तेरे घर में कौन आया था वह मेरी बहन है ત્યાર પછી તમારે જોડકા જોડવાનો છે પહેલા નિશામે ડ બીજા નિશામે અ ત્રીજા નિશામે બ

ત્યાર પછી સુંદર ગુણવાચક વિશેષણ કોણ સર્વનામિક વિશેષણ ત્યાર પછી અગિયારમું અપને વિચાર લીખીએ છૂટ્યો કે દિનો મેં પાઠશાળા કા મેદાન ક્યાં શોધતા હોગા તો આ રીતનાનો જવાબ છે અહીંયા સ્ક્રીનશોટ પાડીને આ જવાબ તમે લખી શકો છો ત્યાર પછી યદી ધરતી બોલ પાતી તો મનુષ્ય કે બારેમે સે ક્યા શિકાયત કરતી તો આ રીતનો જવાબ થશે તમે સ્ક્રીનશોટ પાડી અને જવાબ લખી લેજો મિત્રો વિડીયો સારો લાગ્યો હોય તો સબસ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલવાનું નથી અને તમારા મિત્રોને ખાસ શેર કરવાનું છે અને પીડીએફ જોવા માટે આપણે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી શાળા શિક્ષક એપ્લિકેશનની લિંક આપી છે ત્યાંથી તમે પીડીએફ મેળવી શકો છો તો મિત્રો આ તો આપણું ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વાધિનપતિના પાઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોયું મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબ્સ્ક્રાઇબ કરો અને આ વિડિયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો